अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत होंगे। आज मैं आपके साथ चिकन पास्ता चीज़ की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। हमने एल्बो पास्ता लिया, इसको हमने 1 कप लिया है और गर्म पानी होने दिया है। इसके अंदर हमने नमक डाला थोड़ा सा, साथ में ऑयल के 2 से 3 चम्मच डाले और हमने एल्बो पास्ता इसके अंदर डाल दिया। अब इसको हमने बॉईल किया 3 से 4 मिनट अच्छे से, मीडियम फ्लेम में बॉईल हो गया तो उसमें डाल लिया। उसके बाद हमने 3 टेबल स्पून ऑयल लिया, उसमें हमने जो है लहसुन अदरक का पेस्ट डाला और बोनलेस चिकन हमने डाला है। 50 ग्राम चिकन डाल के इसको हमने इसका रंग जो है वो चेंज करना है। उसके बाद जो है इसके अंदर हमने जो टमाटर की प्योरी बनाई थी ग्राइंडर के साथ, उसमें हमने इसमें डाल दी। उसके बाद स्पाइसेस हमने डाली, काली मिर्च हाफ़ चम्मच, चिली फ्लेक्स हम हाफ़ चम्मच जो है वो नमक डाला, साथ में ऑरेंज जो है वो फूड कलर ऐड कर दिया। ये सभी इसमें मिला के हमने अच्छे से इसको, साथ में सोया सॉस डाला और विनेगर डाला, सिरका, इसको मिलाया अच्छे से। अब चाहे तो चिली सॉस भी डाल सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड है। इसको हमने 4 से 5 मिनट कुक किया लो फ्लेम पे। अब ये देखें बन के कितना मज़े की खुशबू आ रही है। इसके अंदर हमने जो है वो शिमला मिर्च डाली, 1 काट के ब्रिक ब्रिक, और साथ में हमने जो एल्बो पास्ता बॉईल किया था वो इसके अंदर ऐड कर दिया। इसको आपने अच्छे से मिक्स किया तब ये सारे मसाले इसमें लग जाएं। ये देखें लग गए हैं। अब इसके अंदर हमने एक चीज़ रखी, चीज़ हमने लो फ्लेम पे 2 से 3 मिनट पकाई है, सारी इसके अंदर मिक्स करनी है। मिक्स हो गई है। अब हम अलहदा से देखते हैं कि आगे हमने क्या करना है। आगे हमने जो है इसको बर्तन में सारा पास्ता जो है वो डाल दिया। इसको हमने ओवन में देना है, बेक करना है। आपने चीज़ इसके ऊपर डाल दी है, अपने हिसाब से ज़्यादा कम करें, अगर आपको ज़्यादा पसंद है ज़्यादा डाल दें। ऊपर ऑलिव्स रखे हैं हमने, और ये बन के 2 से 3 मिनट हमने लगाए तो ये बन के सही से तैयार हो गया। ऊपर हमने और चीज़ डाली और साथ में ऑरिगेनो हमने इसके अंदर डाला, उसका छिड़काव किया। उसके बाद हमने इसको 1 से 1.5 मिनट फिर लगा के जो है इतना मज़े का तैयार हो गया है पास्ता, बाज़ार से कहीं ज़्यादा प्यारा। आप भी इसको जो है ट्राई करें और मज़े से खाएं, एंजॉय करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। आपका शुक्रिया बहुत।